हाँ भी हनीफ की हाल ने ठीक है। ठीक ठाक जी। किन्ने किले की मकई है? 2 एकड़ दी। 2 एकड़ दी। की सूरत हाल है, कैसी निकल रही है? ये 8 दिन सकाई है जी। अच्छा ते हुण बिल्कुल सही है, व्यापारी भी आ गया। अच्छा अच्छा, चलो सही है। करो काम, थानू डिस्टर्ब नहीं करना चाहते। चाओ थोड़े सुकन दे किन्ने दिन लैंदी है? 8 दिन। 8 दिन ही सुकती सही। उन्हें बिल्कुल तैयार है बेचने वास्ते मकई। बिल्कुल व्यापारी भी आए खड़े। अच्छा हाँ जी। भी पल्लेदार है भाई भी। हाँ जी। अच्छा अजय निकाह किया होया है। हाँ जी। सही। पुन्नू सेठ आ रहा है, क्या बात है। नाल नाल कुंजी भी आते हैं, बड़ा काम सोना करते पे ताकि दोबारा बात मेहनत ना करनी पवे। एक बारी सारा काम नवेड़ नबूड़ दो। अभी जो ना जो भाई यहाँ पे काम कर रहे थे मज़दूर लोग, मेहनत कश, उनको ज़रा कुछ आधे घंटे की ब्रेक दी गई है। गर्मी बहुत है जैसा कि आप लोगों को पता ही है। ज़रा ये उबलता हुआ जो सूरज है ना, शोले मारता दहकता हुआ सूरज आप लोग देख सकते हैं। सो हम भी ब्रेक लेते हैं, फिर दोबारा वीडियो। खत्म हो जाता है गर्मी में। गर्मी बहुत है। हाँ जी हाँ जी, देख रहे हैं बस। अल्लाह भला जो ना जल्दी जल्दी काम ख़त्म करे। हेलो, ये हमारे मलक भाई हैं। आगे उत्तर सर मैं सोचना रोकी है। रूटीन नहीं